त्रिशूर के कुरुंचेरी का इलाका, जहां सबसे ज्यादा मौतें अगर केरला में एक जगह पर हुई हैं वो यही इलाका है। कई मकान जमींदोज हो गए हैं यहां पर और कुल मिलाकर 19 लोगों की मौतें हुई हैं, जिसमें से जो आखिरी शव है उसको रविवार की देर शाम निकाला गया और अभी यहां पर मलबे को हटाने का काम कर रहे हैं। ऊपर से पहाड़ आप देख रहे हैं, वहां से पानी बहता हुआ यहाँ नीचे आया, पूरा मलबा और मकानों को समेटता हुआ चला गया। कई ऐसे लोग हैं जिनके मकान तो चले गए, पूरे परिवार के लोग खत्म हो गए। उनमें से एक सीजो हैं जो मस्कत में रहते हैं और मस्कत से आकर यहाँ पर आए हैं घटना जब हुई उसको सुनने के बाद। आप को कैसे पता चला? ये तो मैं सुबह न्यूज़ देखा और टाइम में तो उधर मैं तो मस्कत में था और टाइम में देखा ये तो न्यूज़ में आ गया। ये तो कुरांजरी है, कुरांजरी में मेरा घर तो उधर ही है। कौन सा घर है आपका? वो उधर ही है मेरा घर। और बाद में मैं कौन था घर में? मेरे घर में तो मेरा बाप था, मेरा सिस्टर था और सिस्टर का बच्चा था, मेरा माँ था। हाँ। वो जो 2 बच्चा और माँ भी मरा था, बाप भी मरा था, मेरा सिस्टर भी मरा। एक बच्चा जान मिल गया, बाकी पूरा मर गया। बाजू में भी आदमी लोग था, जनसन है उसका, उसका घर का पूरा आदमी लोग मर गया था। उसमें आपकी बचपन की यादें भी खत्म हो गई? नहीं, ये पूरा मेरा देखते मेरे को मालूम भी नहीं पड़ता ये कौन सा जगह, इतना मिट्टी किधर से आ गया मालूम नहीं पड़ता मेरे को। इतनी मिट्टी किधर से आ गई मालूम नहीं पड़ता है। और देख सकते हैं आप कि ये मोटरसाइकिल भी अभी तक पड़ी हुई है, कहीं दूर से बहकर आई और ये मकान जो है ये भी टूटा है। इसके लोग अभी फिलहाल राहत कैंप में भेजे गए हैं और बगल में ही रेलवे का ट्रैक है जैसा लोग बताते हैं और ये ट्रैक पूरा पानी से भर गया लबालब और मिट्टी और मलबे से। सलमान रावी, BBC, त्रिशूर।